أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم إني أسألك بكل اسم سميت لك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاء نقمتك وجميع سخطك اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واغفر لي أبي إنه كان من الضالين واجعلني ورثة جنة نعيم واجعل لي لسان صدق في الآخرين سيرة موسى عليه الصلاة والسلام کی کلاسز ہم لے رہے ہیں الحمدللہ آج لیسن نمبر سیون ہے ماشاء اللہ تو ساتویں دن کی ہماری کلاس ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس ایفرٹ کو قبول فرمائے اور اس میں ہمیں استقامت عطا فرمائے اور اپنی جانب سے ہمیں علم اور فہم عطا فرمائے تاکہ ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں جو ہمارے لیے پیغامات ہیں میسیجز ہیں جو سبق ہیں وہ ہم جیسے اللہ کو مقصود ہے ویسے ہم سیکھ سکیں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی جیسے مشکلوں سے اور معجزوں سے بھری ہوئی ہے اسی طرح ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کے اوپر ویسے ہی توکل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ پھر یہاں پہ بھی معجزے ظاہر ہوں آج بھی ہو جو براہیم کا ایمان پیدا آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا تھا یا نار کونی برداؤں سلام علی ابراہیم اے آگ ابراہیم علیہ السلام کے اوپر ٹھنڈی ہو جا لیکن خالی ٹھنڈی نہیں ہونا وہ سلام ان سلامتی والی ہو جانا کوزی ہو جا بالکل کمفرٹیبل ہو جا جس کو اللہ تعالیٰ کہہ دے کمفرٹیبل ہو جائے تو وہ کتنی کمفرٹیبل ہو جائے گی آگ کو بھی اللہ تعالیٰ نے وہ بنا دیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کتنے بہت طویل عرصے کے بعد آئے تھے ابراہیم علیہ السلام کی نسل حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت اسحاق علیہ السلام حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد سے حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں 12 بیٹے جن میں حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت بنیامین علیہ السلام بھی تھے پھر حضرت یوسف علیہ السلام کی نسل سے چلتے وہ صرف ایک گھر کے افراد آئے تھے ایک گھر کے 12 افراد مصر میں تشریف لائے تھے اور وہ نسل چلتے کہاں پہنچ گئی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور تک اور وہ ایک بہت بڑی قوم بن چکی تھی تو کتنے سال ہو گئے ہوں گے اندازاً ہزاروں سال گزر گئے ہوں گے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام تک تو جب ہزاروں سال گزر جاتے ہیں تو پھر ایسے ہی لگتا ہے کہ معجزے تو اب نہیں ہوتے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں اس قدر ضعف تھا اس قدر کمزوری تھی اس قدر وہ جو بنی اسرائیل تھے اس قدر دب چکے تھے پس چکے تھے کہ ان کے بچوں کو پیدا ہوتے ہی ذبح کر دیا جاتا تھا تو آپ امیجن کر سکتے ہیں کس قدر مایوسی ہوگی وہ لوگ کبھی سوچ بھی سکتے ہوں گے کہ وہ جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے آگ کو گلزار بنا دیا تھا رحمت بنا دیا تھا جنت بنا دیا تھا تو وہ تو سوچ بھی نہیں سکتے ہوں گے کہ اب بھی وہ ایسا ہو سکتا ہے کیونکہ نہیں ہو رہا تھا اتنا ظلم ہو رہا تھا لیکن ان کو کوئی امید نظر نہیں آ رہی تھی
लेकिन फिर अल्लाह ताला ने करके दिखाया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को, जिस साल में बच्चों को ज़बह किया जा रहा था उसी साल में अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बचाया। और ख़ाली बचाया नहीं बल्कि शहज़ादा बना दिया, वो जो ज़बह करने वाले थे उन्हीं के घर में उनको पाला। फिर यही नहीं, अपनी ही माँ से दूध पिलाया। मौजज़े तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से शुरू हो गए थे। और वैसे आज दिन को आपको पता है मुख्तलिफ डिस्कशंस चलती रहती हैं, आप जैसे नौजवान बच्चे बच्चियाँ कोई ना कोई किसी का कोई मसला परेशानी होती है तो वो डिस्कस करते हैं। तो आज भी मुझसे कोई सवाल कर रहा था, तो अभी असर के बाद ही, कि कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा अब क्या होगा। तो मुझे फिर ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वाला ये वाक़या याद आया, और मैंने फिर कहा कि देखें, जब हज़रत मूसा की वालिदा ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पानी में डाला होगा, या उनको यहाँ पे वही के अल्फाज हैं, या दिल में अल्लाह ताला ने डाला यानी हुक्म किया उनको, तो उनको कैसी नाउम्मीदी हुई होगी। आप इमेजिन करें कि मेरे बच्चे को तो अल्लाह नहीं बचाएगा, फीलिंग्स कैसी होगी कि सबके बच्चे ज़बह हो रहे हैं, मेरा बच्चा क्यों बचेगा। तो अल्लाह ताला ने ना सिर्फ बचाया बल्कि ये कहा कि उनके दिल में ये डाला कि मैं बचाऊंगा इसको, रसूल बनाऊंगा, तुम ऐसा करो कि बास्केट में, बॉक्स में डाल के, संदूक में डाल के पानी में डाल दो। क्या फीलिंग होगी कि अल्लाह क्या करवा रहा है मुझसे, कि अब तो माँ बाप की जो सपोर्ट है घर वालों का, जो उन्होंने कुछ ना कुछ देर के लिए छुपाना था, वो भी ख़त्म हो रही है, बच्चे को बिल्कुल अकेला, और कहाँ डाल रहे हैं पानी में। इधर तो फिर उम्मीद थी किसी की नज़र से बच जाएँ, कहीं छुपा लें, को दो चार दिन देख के आंखें ठंडी कर लें, और अल्लाह ताला पानी में डलवा रहा है, यानी अगर किसी ने नहीं भी ज़बह करना तो वो बह ही जाए, कैसी क्या सोच होगी। लेकिन उस वक्त में अल्लाह ताला ने वो जो ईमान उन्हें अता फरमाया, वो फिर अल्लाह ताला ने बताया ना कि अगर हम उनके दिल को मजबूत ना कर देते तो वो नहीं कर सकती थी ज़बह। तो अल्लाह ने उनके दिल को वो जो ईमान उस वक्त में अता फरमाया, कैसी नाउम्मीदी, नो सरकमस्टेंसेस, बाहर कौन है, फिरौन के वो जल्लाद कसाई कहें उन्हें, क्या कहें कि उनको कोई तरस नहीं आता कि बच्चा नौमौलूद पैदा होते ही उसको ज़बह करना है, उन्होंने गला काटना है, उनका काम ही है। और अंदर क्या सूरत हाल है कि अंदर रख नहीं सकते, किसी को पता चल जाएगा, बच्चे की आवाज़ आ जाएगी। और फिर आगे क्या सूरत हाल है कि आप पानी में डाल दो, उनको कोई उम्मीद रही होगी, कोई सरकमस्टेंसेस थे, लेकिन अल्लाह ताला ने कैसे वादा पूरा किया कि वो बच्चा दूध ही नहीं पी रहा। इसका मतलब है कि जितने सख्त तरीन सरकमस्टेंसेस होते हैं उतनी जल्दी अल्लाह ताला वादा पूरा करता है। कितने सालों बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी वालदा वापस मिली होंगी, कितने सालों के बाद, चंद घंटों में बच्चा उसको दूध पिलाते हैं, तो उसका जो शुरू में नौमौलूद बच्चा होता है वो हर दो घंटे के बाद उसको पेट भर के दूध पिलाना पड़ता है, हर डेढ़ दो ढाई घंटे के बाद। कभी कोई बच्चा ज़्यादा वो हो तो वो तीन चार घंटे निकाल लेता है, वो भी कभी कभी दिन में एक आध दफ़ा। तो अब वो बच्चा उन्होंने डाला, दूध पिला के डाला होगा, वो वहाँ से बह के बच्चा फिरौन के महल के पास पहुँचा, वहाँ से निकाला गया, फिरौन के महल में पहुँचाया गया, और वो दूध पी नहीं रहा, कोई चीज़ नहीं ले रहा, और नौमौलूद बच्चे को पता है पानी भी नहीं पिलाते। चार महीने तक बच्चे को सिर्फ माँ का दूध पिलाया जाता है, अब तो डब्बे वगैरह शुरू हो गए, पहले ये भी नहीं होते थे, तो वो बच्चा पी नहीं रहा था। कितनी देर में ये हुआ होगा, चलें कुछ देर बच्चे ने भूखा रह लिया होगा, वो देखें ऐलान हुआ होगा पूरे मिस्र में, मनादी हुई होगी, औरतें आई होंगी, वो अच्छे से अच्छा उन्होंने इंतज़ाम किया होगा, महल में सबसे पहले किया होगा, ये सारा मामला कितनी देर में हो गया होगा, चंद घंटों में। बहुत हो गया हो तो अल्लाह ने सब्र दे दिया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को, नबी थे मौजाना तौर पर, उन्होंने कुछ वक्त गुजार लिया तो एक आध दिन। जितने सख्त सरकमस्टेंसेस उतनी जल्दी अल्लाह ताला ने वादा पूरा कर दिया। तो ये वाकया सुन के ना मेरा भी ईमान, मतलब उस कॉन्टेक्स्ट में याद करके मेरा भी ईमान ताज़ा हो गया, और मैं जिसको समझा रहा था उनको भी ये बात बहुत अच्छी तरह समझ आ गई, और एकदम
वो जैसे ईमान बंदे का कमज़ोर होता है ना, तो एकदम ताज़ा हो जाता है कि वाकई कि उस बच्चे को अल्लाह ताला ने खाली दिल में वादा डाला था। और हम तो देखें वो आखिर ज़मान के लोग हैं, यहाँ तो मुबशरात हैं, मुबशरात नबूवत का 40वां हिस्सा है। अक्सर तो अहले हक को अल्लाह ताला अपनी तरफ से वादे दिखा रहा होता है, बता रहा होता है कि मैं तुम्हारे लिए खैर का मामला करूँगा, जितने मर्ज़ी मुश्किल हालात नज़र आ रहे हैं मैं उतना तुमसे अपने वादे पूरे करूँगा। तो यहाँ तो बहुत बेहतर मामला है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला की तरफ से बहुत आसानी है। अल्लाह ना करे किसी को फिरौन वाला ज़ुल्म व सितम आज के दौर में सहना पड़े। तो अल्लाह ताला हमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से तवक्कल सीखने की तौफीक अता फरमाए। तो खैर, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हम पढ़ रहे थे कि वापस आ रहे हैं कहाँ से, मदीन से, मदीन से वापस आ रहे हैं। तो मदीन से वापसी पर उन्होंने यहाँ से गुज़रते हुए दोनों, वो जो मदीन बहरे अमर के एक ब्रांच के कोने पे है, वहाँ से दूसरी ब्रांच के कोने पे उन्होंने मिस्र में जाना है। तो वापसी पे उन हमें समझ यही आती है कि सर्दी का मौसम था, क्योंकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने घर वालों से कहा कि मैं कोई आग ले आता हूँ ताकि तुम लोग उसके ऊपर थोड़ी सी तपिश ले लो, थोड़ा सा सेक लो। लेकिन जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ पहुँचे, कोहे तूर के ऊपर गए, तो अल्लाह ताला ने उनको, अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने उनको आवाज़ दी। अल्लाह ने क्या फरमाया कि मैंने उनको आवाज़ दी कि ऐ मूसा इन्नी अना रब्बुका फ़ख़्ला नालेक, मैं तुम्हारा परवरदिगार हूँ, अपनी जूतियाँ उतार दें, इन्नका बिलवादिल मुक़द्दस तुआ, आप बहुत ही मुक़द्दस वादी तुआ में हैं, और आपको अल्लाह ने वह अनख्तर तो का, ये बड़ी वन टू वन कन्वर्सेशन है हमारे लिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगज़ीदा नबी हैं, रसूल हैं, उलुल अज़्म हैं, उलुल अज़्म पैगंबरों में से हैं। तो मैं लेकिन अल्लाह ताला ने उनके लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं वो बड़ा ही वन टू वन कन्वर्सेशन है। मूसा मैंने तुम्हें चुन लिया है, अना का है, मैंने, बहुत ही पर्सनल कन्वर्सेशन अल्लाह ताला उनसे बड़े लाड के अंदाज़ में कर रहे हैं। वह अनख्तर तो का, मैंने तुम्हें चुन लिया है, कुमनी का प्यार से मैंने तुझे चुन लिया है, फस्तमी अलिमा यूहा, लिहाजा सुनो जो मैं तुम्हें बात बता रहा हूँ। फिर अल्लाह ने दोबारा बताया जैसे कल हमने पढ़ा कि इन्नी अनल्लाह, बेशक मैं अल्लाह हूँ, ला इलाहा इल्ला अना, मेरे अलावा कोई माबूद नहीं है, किसी की इबादत नहीं करनी, फ़ाबुदनी, लिहाजा मेरी ही इबादत करो ऐ मूसा, व अकीम सलात अली ज़िक्री, और मुझे याद रखने के लिए नमाज कायम करो। ठीक है, अब आगे से अल्लाह ताला ने अपना इंट्रोडक्शन करा दिया, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी पहचान लिया, और ज़रूरी नहीं है कि यहाँ अल्लाह ने पूरी कन्वर्सेशन बताई हो, हमारे जितने काम किए अल्लाह ताला ने उतनी बताई होगी। तो आगे से अल्लाह ताला ने बड़ी खूबसूरत अंदाज़ है, ये जब पढ़ते हैं ना तो वो अल्लाह ताला का प्यार हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए लाड वो नज़र आता है कि अक्सर ये इस तरह की, ज़ाहिर है अल्लाह का जो प्यार हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए वो तो हम नहीं समझ सकते, देख सकते, लेकिन इस तरह की फीलिंग आती है जब आप बच्चों को कोई बात समझा रहे होते हैं, वो प्यार के साथ, बहुत ही प्यार के साथ, कि इधर कोई बच्चा बैठा हो, उसको आपको कहानी सुना रहे हो, कोई बात कर रहे हों, और आप उसको कहें कि तुम्हें पता है मैं कौन हूँ, मैं तुम्हारा मामू हूँ, मैं तुम्हारा चचा हूँ, ओह ये तुम्हारे हाथ में क्या है, करते हैं ना ऐसे, तो बच्चा एकदम कनेक्टेड फील होता है, और बच्चे का तो होता ही है लेकिन उसमें हमारा प्यार होता है कि हम उसको इतना ज़्यादा। तो अल्लाह ताला ने बिल्कुल वही कहा, पहले इंट्रोडक्शन कराया फिर साथ ही कहा वमा तिलका बियमीनिका या मूसा, मूसा ये तुम्हारे दाएँ हाथ में क्या है, अल्लाह को तो पता है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दाएँ हाथ में क्या है, अल्लाह को पता है मूसा कौन है, अल्लाह को पता है मूसा कहाँ से आया, अल्लाह को पता है मूसा कहाँ जा रहा है, अल्लाह को पता है मूसा ने क्या मुश्किल देखी है, अल्लाह को पता है मूसा के लिए मैंने क्या क्या आसानियाँ की हैं, और मूसा यहाँ क्यों आया है। लेकिन अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को कितने खूबसूरत अंदाज में कहा कि वमा तिलका बियमीनिका या मूसा, तुम्हारे दाएँ हाथ में क्या है या मूसा, क्या खूबसूरत अल्फाज हैं। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक्साइटेड है ना बहुत ज़्यादा कि मुझे अल्लाह मिल गया है, इमेजिन करें कौन मिल गया है, अल्लाह मिल गया है, कोई चीज़ नहीं मिली, कोई बादशाहत नहीं मिली, कोई अपने घर वाले वापस नहीं मिले, अल्लाह मिल गया है।
तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की एक्साइटमेंट देखें तो अल्लाह ने पूछा वमा तिल का भी यमीन निका या मूसा, ये तुम्हारा तिल का भी कहा है साथ, ये नहीं कहा वमा यमीन निका तिल का, ये तुम्हारे हाथ में क्या है मूसा। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बड़े प्यार से आगे से एक्साइटमेंट में जवाब दे रहे हैं ना, वो कह सकते थे यानी एक डिस्टेंस से, घबराहट से और ज़रा अल्लाह के रोब में आके ये भी कह सकते थे कि या अल्लाह लाठी है, पता नहीं वो मतलब कोई और होता शायद तो घबरा जाता कि पता नहीं होनी चाहिए थी शायद ये अल्लाह ने क्यों पूछ लिया। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पता था अल्लाह के प्यार का, तो उन्होंने एक्साइटमेंट में कहा कि क़ाल हिया आसाया, या अल्लाह ये मेरी लाठी है, मेरा आसा है, इतना नहीं कहा, फिर पूरा बता रहे हैं एक्साइटमेंट में ना, जैसे बच्चा बहुत ज़्यादा मोहब्बत अगले की फील करके बताता है। अब आप रोब से पूछें तुम्हारे हाथ में क्या, ठीक है तो बच्चा कहेगा कुछ नहीं या वो मतलब वो थोड़ा सा कम कन्वर्सेशन करेगा। लेकिन आप उसको फ्री हैंड दें, प्यार से पूछें, तो वो फिर और बताएगा हाँ ये मेरा टॉय है, ऐसे मैं खेलता हूँ, ये चलता है, ये ऐसे भी करता है, ऐसे भी करता है, वो यानी वो प्यार आपको रिटर्न कर रहा होता है, वो फील कर रहा होता है कि ये प्यार है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक्साइटमेंट में जवाब दिया कि क़ाल हिया आसाया, या अल्लाह ये मेरा आसा है, मेरा मेरी लाठी है, अतवक्कउ अलैहा, मैं इसका सहारा लेकर चलता हूँ। जब थक जाता है बंदा तो आपको पता है, वैसे तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कवि थे, खूबसूरत थे, सब कुछ था, लेकिन सफ़र ज़्यादा हो तो फिर आपको पता है सहारा हो तो थोड़ा चलने में आसानी होती है। इसी तरह कोहे तूर पे जो लोग आज भी जाते हैं टूर करते हैं तो वो देखते हैं कि वो वहाँ चढ़ना बहुत मुश्किल है, अब भी बहुत, हालांकि उन्होंने थोड़ी आसानी करके रास्ते वगैरह बना दिए, अब भी वहाँ चढ़ना इंतहाई कठिन काम है। तो वहाँ पे भी चढ़ने में भी उनकी उस असा से उन्होंने सहारा लिया होगा, तो उन्होंने साथ पूरा बताया कि हिया असाया, ये मेरा असा है, अतवक्कउ अलैहा, मैं इससे ज़रा सहारा लेता हूँ, व अहशु बिहा अला गनमी, और मैं पता है क्या करता हूँ इससे, मैं ना मेरे साथ बकरियाँ भी हैं, तो मैं तो जब दरख्तों के पास पहुँचते हैं तो मैं वो पत्ते झाड़ता हूँ इससे ताकि बकरियाँ नीचे खा लें, वलिया फ़ीहा मआरिब उखरा, और भी मैं इससे बड़ी चीज़ें करता हूँ। पूरी एक्साइटमेंट में उन्होंने एक नहीं दो नहीं तीन दिन बातें बता दी। तो फिर पढ़ दें वमा तिल का भी यमीन का, यह सूरह ताहा है आयत नंबर 17-20 तक, के वमा तिल का भी यमीन का या मूसा, ये तुम्हारे हाथ में क्या है मूसा, क़ाल हिया आसाया, ये मेरा आसा है, मेरी लाठी है, अतवक्कउ अलैहा, मैं इससे सहारा लेता हूँ, व अहशु बिहा अला गनमी, मैं इससे अपनी बकरियों के लिए पत्ते झाड़ता हूँ, वलिया फ़ीहा मआरिब उखरा, और भी इसमें मेरे लिए बड़े फ़ायदे हैं इस असा में। तो अब अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को क्या कहा, हज़रत अब ये सूरतुल कसस में, ये हमने सूरत ताहा से मैंने बताया क्योंकि यहाँ थोड़ी सी डिटेल है, वैसे हम जो पढ़ रहे थे सूरतुल कसस थे, तो सूरतुल ताहा में अल्लाह ताला ने थोड़ा सा और डिटेल में बताया। यहाँ पे जो सूरतुल कसस है ना, यहाँ पे अल्लाह ताला ने बस डायरेक्ट बता दिया कि अपना आसा जो है ना ये नीचे डालें। यहाँ पे ना अल्लाह ताला ने जैसे ही बताया कि इन्नी अनल्लाहु रब्बुल आलमीन, साथ ही अल्लाह ताला ने कहा वा अन अल्की असा का, अपना असा नीचे डालें, यहाँ पे डिटेल कम बताई है। सूरह ताहा में फिर थोड़ी कन्वर्सेशन भी अल्लाह ताला ने बताई, इससे अंदाज़ा होता है कि अल्लाह ताला हमें जो मकसूद है वो बता रहा है, ज़रूरी नहीं है कि वो पूरी तफसील अल्लाह ताला ने बताई हो, यहाँ पे कम तफसील बताई है, यहाँ थोड़ी ज़्यादा बताई है, हो सकता है इससे भी ज़्यादा हुई हो, वल्लाहु आलम। तो खैर फिर जब उन्होंने ये बता दिया तो अब आगे से हम ये वाला देखते हैं, सूरतुल कसस में वापस आ जाते हैं। उस कन्वर्सेशन के बाद अल्लाह ताला ने क्या कहा, व अन अल्की असाका, मूसा ऐसे करो कि ये जो असा है ना इसको रख दो। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने रख दिया, रखना ही था। फलम्मा रआहा तहतज़्ज़ु, तो उन्होंने देखा कि वो तो हरकत करने लग गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला सीन भी बता रहे हैं, फलम्मा रआहा तहतज़्ज़ु, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि वो तो हरकत करने लग गया है, कअन्नहा जान, के जैसे एक पतला सा सांप हो, वल्ला मुदबिरं वलम युअक्किब,
अब इसकी कन्वर्सेशन और ट्रांसलेशन अगर आपको समझ आए तो बड़ा बड़े मज़े की है। वल्ला मुदबिरन, वल्ला मुड़ गए, मुदबिरन पीठ फेर के, वलम युअक्किब और वापस ही नहीं आ रहे थे, वलम हरगिज़ नहीं, युअक्किब वापस आना, हाँ वापस ही नहीं आ रहे थे। अब अल्लाह ताला ने उसको बताया भी है बड़े मोहब्बत के अंदाज़ में कि क्या कहा कि अल्की असाका, अपना असा नीचे रखें, तो उन्होंने नीचे रख दिया। तो फलम्मा रआहा तहतज़्ज़ु, तो उन्होंने देखा वो तो हिलने लग गया है, कअन्नहा जानुन कि जैसे वो कोई सांप हो, वल्ला मुदबिरा तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मुदबिरा मुदबिरा पीठ फेर के यानी कमर पीछे करके उस तरफ चल पड़े, एकदम पीछे मुड़ के चल पड़े, वलम ही वक्त पर वापस ही नहीं आ रहे थे, हरगिज़ वापस ही नहीं आ रहे थे, यानी उनका वापस आने का कोई इरादा यानी एकदम पीछे मुड़े और वापसी का कोई इरादा नहीं था, एकदम उन्होंने कहा ये क्या हो गया। तो वैसे तो उनको पता था मैं अल्लाह से बात कर रहा हूँ, लेकिन ये नेचुरल रिफ्लेक्स जिसको कहते हैं, उनको पता था मैं अल्लाह से बात कर रहा हूँ, लेकिन उस वक्त में एक उनकी एक्साइटमेंट भी थी और वो जैसे बंदे को कि ये मेरे साथ क्या मामला हो रहा है उसको उसको इमेजिन करें ना, तो उन्होंने जो ही रखा वो हरकत करने लगे तो वो एक्साइटमेंट में साथ नया काम हो गया तो एकदम पीछे मुड़े, वलम याकब और वापसी का तो उन्होंने इरादा नहीं किया था। तो फिर अल्लाह ताला ने पीछे से जैसे आवाज़ दी, या मूसा अकबिल वला तखफ, ऐ मूसा रुको इसको कबूल कर लो, वला तखफ डरने की बात नहीं है, इन्नका मिनल आमिनीन, तुम तो वो जिसे मैंने अमन दिया, जिसे अल्लाह ने अमन दिया, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोई चीज़ नुकसान नहीं पहुंचा सकती थी, इन्नका मिनल आमिनीन, अल्लाह ने कह दिया कि तुम अमन दिए गए हो, इन्नका मिनल आमिनीन, ये जो अल्लाह ने कह दिया ना, ये तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ कब से चल रहा था, जब अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा की वालदा को कहा था कि मैं इसको बचा लूँगा, अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को रिमाइंड कराया कि तुम तो वो जिसे मैंने अमन दिया है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोई चीज़ नुकसान नहीं पहुँचा सकती थी, चाहे वो फ़िरौन के दरबार में पहुँच गए उसने कत्ल करने की कोशिश की, चाहे वो समंदर में गुजरे, चाहे कुछ भी हुआ, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोई चीज़ नुकसान नहीं पहुंचा सकती थी, इन्नका मिनल आमिनीन, अल्लाह ने उन्हें अमन दे दिया था। थोड़ा सा खुल के अल्लाह ताला ने बताया है कि सूरह ताहा की आयत नंबर 32 में कि कौला खुद हा वला तखफ, इसको उठा लो, खुद हा इसको पकड़ लो, वला तखफ सनुईदुहा सीरतहल उला, इसको तुम उठाओगे ऐ मूसा, आप इसको उठाएंगे तो क्या होगा, सनुईदुहा सीरतहल उला, तो मैं इसको लौटा दूंगा, सनुईदुहा सीरतहल उला, इस लाठी को इसकी असली शक्ल में। तो वो जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एकदम वापस मुड़े थे, अब उनको अल्लाह ने बुलाया कि इसको उठाएं, तो आप इमेजिन कर सकते हैं क्या सिचुएशन वहाँ पे हुई होगी। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कवि भी थे और हमने पहले पढ़ा कि अल्लाह ताला ने उन्हें हिकमत अता फरमाई थी और इल्म अता फरमाया था, और यहाँ पे अल्लाह ताला की मोहब्बत भी उनको नज़र आ रही थी, एक्साइटमेंट भी नज़र आ रही थी। तो आपका क्या ख्याल है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को झिझके होंगे? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फौरन, चाहे सांप काटे, चाहे कुछ हो, चाहे वजदा नज़र आ रहा कुछ हो, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने यकीनन फौरन उसको पकड़ लिया होगा, ये भी नहीं देखा होगा हाथ किधर लग रहा है। वह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तो वैसे भी नहीं डरते थे, वैसे ही अल्लाह ताला ने उन्हें इतनी हिम्मत दी थी कि वहाँ एक वाकया हो गया मिस्र में, और फिर वहाँ से वापस इतना सफ़र और इतनी तकलीफ़ उठाकर जा रहे हैं, और जाते साथ फिर वही खैर का काम कर रहे हैं, तो उन्होंने देर कहाँ लगानी होगी, वो तो हो गया ना उनसे एकदम एक्साइटमेंट में, सिचुएशन ऐसी थी। लेकिन जो ही अल्लाह ताला ने कहा तो एकदम फिर वो यकीनन वापस पलटे होंगे, उन्होंने उसको उठा लिया। तो जब उन्होंने उठा लिया तो फिर वो वापस लाठी बन गई जैसे पहले थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कितने मौजज़े थे? एक लाठी वाला था, हाँ एक यदे बैज़ा था, वो क्या था, वो ये इसमें है कि उस लुक यदा का फी जैबिक, अपना हाथ अपने बगल में रखें, तखरुज बैज़ा, आप निकालेंगे तो वो चांद की तरह रोशन होगा, तखरुज बैज़ा वो रोशन होगा चांद की तरह, मिन गैरी सू, इतनी लाइट और इतनी रोशनी होगी, मिन गैरी सू, लेकिन वो वैसे ही जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए आग थी, बर्दम व सलामा, मिन गैरी सू, कोई उसके अंदर बुराई नहीं होगी, यानी वो ना गर्म होगा
ना वो जला रहा होगा, ना वो तकलीफ पहुँचा रहा होगा, ना वो आँखों को चुंधिया रहा होगा। सॉफ्ट लाइट होगी और एक्सेप्टेबल लाइट होगी, यानी वो कामिंग किस्म की लाइट होगी, वो ऐसे ब्राइट होगा। ये अय्यामे बीज किसको कहते हैं कि जिसमें चांद पूरा होता है तीन दिन, 13वीं, 14वीं और 15वीं का, ठीक है। तो यानी वो जो बेजा जैसे रोशन कंप्लीट चांद की तरह आप उसे इमेजिन कर सकते हैं कि इस तरह खूबसूरत और रोशन होगा। तो ये दूसरी आ गई, ठीक है जी। अच्छा, अब दो तो होगी। अल्लाह ताला ने सूरह इसरा में, सूरह इसरा वो जो मेराज का जिसमें वाक़या है, इसरा का वाक़या है, उसमें अल्लाह ताला ने बताया है कि हमने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कितने मौजज़ात अता किए थे। वलक़द आतैना मूसा 9 आयातिन बय्यिनात, हमने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को 9 निशानियाँ दी थी, 9 मौजज़े अता फरमाए थे। दो तो ये आ गए, और कोई जहन में आ रहा हो? दरिया में जब लाठी मारी थी, हाँ। एक असा हो गया, एक यदे बैजा हो गया, दो हो गए। तीसरा जो, हाँ, उन्होंने पानी में छड़ी अपनी मारी थी तो वो दरमियान में रास्ता खुल गया था, ठीक है। कितने हो गए? 3। चौथा जब उन्होंने पत्थर के ऊपर अपना असा मारा था अल्लाह के हुक्म से, तो वो, हाँ हाँ, 12 चश्मे फूट पड़े थे, क्योंकि 12 कबीले थे बनी इसराइल के। 5वां क्या था कि बनी इसराइल के ऊपर अल्लाह ताला मनोसलवा उतारता था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में, जन्नत से उनके लिए खाना आता था। 5 हो गए। 6ठा, बनी इसराइल के ऊपर अल्लाह ताला के हुक्म से बादल साया किए रखते थे। 6 हो गए। अब कुछ हाँ, ये 6 तो देखें हमें मिलते हैं कुरान से, ठीक है। इसके अलावा अल्लाह ताला ने सूरतुल आराफ में बताया कि फिरौन के साथ ना मामला ऐसा हुआ था कि उनके ऊपर अल्लाह ताला की तरफ से अजाब आ रहे थे, तो कुछ मुफस्सिरीन ने इनको भी निशान उन्हीं में शामिल किया है। वल्लाहु आलम, ये भी हो सकता है कि 9 मौजज़ात हों, और ये जो और इस तरह के मामलात हुए हैं जैसे फिरौन की कौम के ऊपर अजाब आना और मुख्तलिफ़ चीज़ें आना, ये वैसे उसके अलावा हो, वल्लाहु आलम। लेकिन हम ये 6 तक तकरीबन 5 मैंने काउंट की थी, आपने एक और रिमाइंड करवा दिया, 6 ये तो हो गई। वल्लाहु आलम, अब वही वाली बात है कि ज़रूरी नहीं है कि अल्लाह ताला ने सारे मौजज़ात यहाँ मेंशन किए हों। इसके अलावा ये हुआ था कि वो आगे हम जब फिरौन के मामले में पढ़ेंगे, जब उस तक दावत पहुंच गई, उसने ठुकराया, तो अल्लाह ताला ने फिर उनके ऊपर तरह तरह की तकलीफ़ें भेजी थी। कल इंशाल्लाह उसको पढ़ेंगे और उससे हम सबक भी सीखेंगे कि आज के दौर में भी जो जलजले तूफ़ान आते हैं, हम यही कह के गुजर जाते हैं कि ये तो बस ऐसे ही कुदरती आफात होती हैं, बाकायदा अल्लाह ताला ने ये इन अल्फाज के साथ बताया है। ऐसा कहते हैं ना, ये जो उनके ऊपर आए थे ना, वो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब उन तक पहुँच गए, दावत पहुँचा दी, उसके बाद उनका क्या मामला हुआ वो फिर आगे से स्टार्ट करेंगे। तो बहरहाल उनके ऊपर इस तरह हुआ था कि अल्लाह ताला ने कुछ तकलीफ़ें और अज़ाब भेजे थे, टिड्डियाँ और जुएँ और मेंढक और खून, यानी उनकी ज़िंदगी बहुत मुश्किल हो गई थी, और कहत और इस तरह के मामला उनके साथ काफ़ी हुए थे, लेकिन उन्होंने फिर भी सबक नहीं सीखा था। अल्लाह ताला ने सूरतुल आराफ में बताया कि जब उनके ऊपर कोई सख्ती आती थी ना, तो जब अल्लाह ताला वो सख्ती ख़त्म कर देता था ना, तो वो कहते थे कि ये तो होना ही था, हम तो, हमारी मेहनत है, हमारी कोशिश है, हमारी एफ़र्ट है, हम तो इसके हकदार हैं, हम हैं ही बड़े अजीम लोग। लेकिन जब कोई सख्ती आती, कोई मुश्किल आती, तो ये कहते कि ये मूसा और इसके लोगों की नहुसत की वजह से, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो यही मामला हमारा भी आज के दौर में होता है कि अल्लाह ताला तकलीफ़ भेजता है, परेशानी भेजता है, लेकिन हम यही कहते हैं कि ये तो जी नेचुरल डिज़ास्टर है, वो जी मिसमैनेजमेंट हो गई थी। और जब गुजर जाती है तो फिर कहते हैं कि जी हमने बड़े डैम्स बनाए थे, हमने बड़ी एफ़र्ट की थी, हमने बड़ी हमारी मैनेजमेंट ही बहुत अच्छी थी। हाँ, आपने सुना होगा ये हमारे लीडर क्या कहते रहे कि हमारी मैनेजमेंट इतनी अच्छी थी, एग्जैक्टली, कि ये जी कोरोना बाकी दुनिया में नहीं, बाकी दुनिया में इतना असर किया और हमारे ऊपर इतना असर नहीं किया। ये अल्लाह ताला की रहमत थी कि अल्लाह ताला ने आपको उस तरह से
मिटा नहीं दिया, वरना अल्लाह ताला चाहता तो बिल्कुल मिटा के रख देता। तो वो जैसे सूरतुल कहफ में भी है कि जब उस शख्स ने ये नहीं कहा था कि ये अल्लाह का नाम नहीं लिया था अपने बाग को, अल्लाह से मंसूब नहीं किया था उसकी नेमतों को, तो अल्लाह ताला ने उसको बाग को ही तबाह कर दिया था। तो अल्लाह ताला हमें हक बात समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और जो भी अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश तकलीफ़ परेशानी आती है उससे सबक सीखने की तौफीक अता फरमाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वलमुस्लिमात वलमुमिनीना वलमुमिनात वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन वअला आलिही वअसहाबिही वअहलि बैतिही अजमाईन।